फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आई होप सब लोग ठीक होंगे। तो आप देख सकते हैं मैं अपने हेयर वॉश कर लिए हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं हेयर किस तरीके से सुखाती हूँ देसी स्टाइल में। नॉर्मल तरीके से ही सुखाती हूँ क्योंकि मेरे हेयर जो है शॉर्ट है, और किस तरीके से मैं इनको सुखाती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने वॉश कर लिया है। इस तरीके से टॉवल मैंने बांध लिया है। तो अब मैं इस तरीके से करूँगी। देखिए, मैंने टॉवल की हेल्प से ही अपने बाल जो है ड्राई कर लिए हैं। पूरी तरह ड्राई नहीं हुए पर इतने सूख गए हैं कि इसमें से देखिए पानी निकलना बंद हो चुका है। बाल छोटे हैं इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस 10 से 15 मिनट में सूख कर आप तैयार हो जाएंगे। तो आप बताना आपको